वाईफाई टीचशाला यूट्यूब चैनल और चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। आज यहाँ पर आपको मैं बताने जा रहा हूँ टेस्ट नंबर 5 है हमारा, सॉरी 6 छठा टेस्ट है, टेस्ट नंबर 6 है। और अब तक का जो लेते हैं हम आपको पता हर संडे ले लेते हैं। और तो जो क्वेश्चन बताऊंगा उसका आंसर आपने डिस्क्रिप्शन में डालना है। अगर आप नए आए हो, पहले वालों को तो पता है, ऊपर क्वेश्चन है नीचे आंसर ऑप्शन है। जैसे मान लीजिए पहले आंसर का आंसर आता है थर्ड वन, तो लिखना है 1-3। ऐसे आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा, कॉपी में भी ऐसे आपने नोट कर लेना है, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में वाईफाई टीचशाला टेलीग्राम ग्रुप, उसको ज्वाइन कर लेना है। और आपको टाइपिंग पेज कौन सा करना है वो आपको वहां पे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में जो डालूंगा मैं। और आपको बता देता हूँ कौन सा पैराग्राफ कौन सा पेज पे है जो हमारी फाइल है। मैं ग्रुप में भी डाल दूंगा फाइल को, ऑलरेडी बच्चों ने निकलवा भी रखा है। पिछली बार मैंने टेस्ट लिया था वो एक न्यू पेज का लिया था, और अब की बार आपसे मैं सिर्फ टेस्ट, इतना आसान टेस्ट ले रहा हूँ। मात्र जो पहला पेज है बिफोर ही हैड, यहाँ से लेके आप पूरा कर दीजिए वाज हिज तक, ठीक है। जितने भी वर्ड बनते हैं आपके 3 पैरे बनते हैं, वाज हिज लास्ट का शब्द है, बिफोर से लेके पहला पेज, हमारी फाइल का पहला पेज आपने वो टाइप करना है, ठीक है। अब चलते हैं पहले क्वेश्चन पर, जिसके आंसर आएंगे कमेंट बॉक्स में लिखना है आपको जो सही लगता है। पहला क्वेश्चन है द लिमिटेड नंबर ऑफ ओपन विंडो इन एमएस वर्ड इज। फर्स्ट आंसर है 10,000, सेकंड है 5,000, थर्ड है अनलिमिटेड, और फोर्थ है लिमिटेड ओनली बाय अवेलेबल मेमोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन द मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम इन ए टेबल इज। आंसर देखिए, पहला है 32,767, सेकंड है 63, और तीसरा है 50, और चौथा है 65। स्पीड से टेस्ट जाएगा, पिछली बार लंबा हो गया था, अब की बार आंसर आपको मैं नहीं बताने वाला, आंसर आपने खुद लिखने हैं। आप में कितना दम है, आंसर आपको बाद में बता देंगे एग्जाम होने के बाद, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है टू सी द प्रिंट प्रीव्यू इन एमएस वर्ड वी यूज। आंसर आएगा Alt प्लस F2। नंबर 2 है कंट्रोल प्लस Alt आई है, और कंट्रोल प्लस Alt V है, और बोथ ए एंड बी। जो आंसर सही लगता है कमेंट में बॉक्स में डालते जाइए, अपनी डायरी में नोट करते जाइए। फोर्थ क्वेश्चन है टू इंसर्ट ए बुक मार्क इन ए डॉक्यूमेंट वी यूज। आंसर आएगा टू इंसर्ट ए बुक मार्क इन ए डॉक्यूमेंट वी यूज। आंसर आएगा शिफ्ट प्लस F5, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F2, और कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F5, और अल्ट प्लस F5। नेक्स्ट टू मूव वन सेल अप इन एक्सेल सीट। आंसर देखिए कंट्रोल प्लस अप एरो और शिफ्ट प्लस एंटर, अप एरो और बोथ बी एंड सी। जो सही लगता है वो आंसर डालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट इज फार्मूला बार। फार्मूला बार क्या है। आंसर देखिए सो द एक्चुअल कंटेंट्स ऑफ द सेल। नंबर 2 है यूज टू एडिट द डाटा एंटर्ड इन द सेल, और नंबर 3 है सो ओनली फॉर्मूला कंटेंड इन द सेल, और नंबर 4 है बोथ ए एंड बी। नेक्स्ट क्वेश्चन राइट ब्रैकेट शुरू इन्वर्टेड कॉमा शुरू, राइट ऑफ और लेफ्ट ब्रैकेट बंद, और लास्ट में 4 लिख दिया है, तो रिटर्न इसका क्या मतलब होगा। आंसर देखिए राइट, लेफ्ट, राइट, नन ऑफ द एबव। नेक्स्ट क्वेश्चन है शॉर्टकट टू deactivate the pen tool in PowerPoint। आंसर कंट्रोल प्लस एस, नंबर 2 कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एस, और नंबर 3 शिफ्ट प्लस F5 F6, और फोर्थ है कंट्रोल प्लस पी। जो आंसर सही लगता है कमेंट बॉक्स में डालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए क्रॉस टैब क्वेरी रिक्वायर्स एट लीस्ट फील्ड्स। आंसर यही है आपका, पहले का 1 है, दूसरे का 2 है, तीसरे का 3 है, और फोर्थ का 4 है। जो सही लगता है वो डाल दीजिए। नेक्स्ट विच वन ऑफ द इज यूज टू क्रिएट ए फोर। ये वर्ड था भाई कोई यहाँ पे, विच वन ऑफ द, ये एक वर्ड था गायब हो गया। और अगला आंसर देखिए आर्ट ऑफ फॉर्म, फॉर्म विजार्ड, डिजाइन व्यू, ऑल द अबव। नेक्स्ट मैक्सिमम एक्शन इन ए माइक्रो इज।
आंसर पहला है 996, दूसरा है 997, तीसरा है 998, फोर्थ है 999। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 12वां क्वेश्चन है द स्टोरेज साइज ऑफ ओई ऑब्जेक्ट इज 8 बाइट, 4 बाइट, 2 बाइट अप टू 1 GB। नेक्स्ट क्वेश्चन, एन ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी दैट enables यूजर्स एक्सेस टू द इंटरनेट। आंसर आएगा पहले का ISP, दूसरे का IRP और तीसरे का ISDN और फोर्थ है नन ऑफ द 3 ऑप्शन, ये इनमें से कोई नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, an HTML document that can be browsed and edited। फर्स्ट है वेब पेज, सेकंड है वर्ड पेज, थर्ड है नोट पेज और फोर्थ है कॉपी पेज। जो आंसर सही लगता है फटाफट डालिए कमेंट बॉक्स में। और क्वेश्चन नंबर 15 है कंप्यूटर कनेक्टेड ऑन द इंटरनेट आर रेफर्ड टू एज। आंसर है होस्ट, सर्वर, कंप्यूटर और कनेक्टर। नेक्स्ट, EDI स्टैंड फॉर। आंसर देखिए, पहला आंसर है इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज और सेकंड है एक्सटर्नेट डाटा इंटरचेंज और फोर्थ है अर्नेट डाटा इंटरचेंज और लास्ट है इजी डाटा इंटरचेंज। जो आंसर सही लगता है कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए उसी को ही। अगला क्वेश्चन है CSS स्टैंड फॉर, यानी कि फुल फॉर्म क्या है। पहला कैप्चर्ड स्टाइल शीट, सेकंड है कैस्केडिंग स्टाइल शीट और थर्ड है कैस्केडिंग सिंपल शीट्स और लास्ट है कैप्चर्ड सोर्स शीट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, कनेक्शन बिटवीन टू डिवाइस। पहला स्विच, दूसरा पोर्ट, तीसरा प्लग और फोर्थ है बस। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए पार्ट ऑफ द सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। एक क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, CPU फुल फॉर्म क्या है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ठीक है, ये भी याद रखना है। इन्हें क्वेश्चन पूछा है विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए पार्ट ऑफ द सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। फर्स्ट है कीबोर्ड, सेकंड प्रिंटर, तीसरा टेप, फोर्थ है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1K बाइट इक्वल टू द। आंसर आएगा 1000 बिट्स, दूसरा 100 बिट्स, तीसरा 1024 बिट्स और फोर्थ है 10 बिट्स। नेक्स्ट, हु in 1988 announced the latest version of CD-ROM called CD-ROM XA। ये जीरो है, ठीक है, एक्सटेंड ये ब्रैकेट में है और which provides a documented means of integrating digital audio with computer data on a CD-ROM disk। पहला आएगा सोनी, सेकंड फिलिप्स, तीसरा माइक्रोसॉफ्ट, फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव। Next question, what is the number of binary digit which can be added by a full adder। पहले का 2 है, दूसरे का 3 है, तीसरे का 4 है, फोर्थ चौथे का 8 है। जो सही लगता है उसको डाल दीजिए कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट, when was the X Windows system born। आंसर देखिए, पहले का 1984, दूसरे का 1986, तीसरे का 1988, चौथे का 1990। नेक्स्ट क्वेश्चन, 24वें क्वेश्चन पर आ गए हैं। Advances in computer hardware and software are generally classified into generations। We are currently in which generation। प्रश्न आएगा सेकंड, सेकंड का थर्ड और थर्ड का फोर्थ और फोर्थ का फिफ्थ। ये आंसर में से छांट के लिख देना है जो सही लगता है आपको। 25वां क्वेश्चन आ गया, द पेरिटी बाइट बिट इज एडेड फॉर खालिस्तान पर्पज। आंसर आएगा कोडिंग, इंडेक्सिंग और एरर डिटेक्शन और कंट्रोलिंग और अपडेटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, द डिफॉल्ट पेपर साइज एंड ओरिएंटेशन। पहला है A4 और 9.5 इंच गुणा में 12 इंच पोर्ट्रेट और 8.5 गुणा में 11 पोर्ट्रेट और 8.5 इंच गुणा में 12 इंच लैंडस्केप। जो सही लगता है कमेंट बॉक्स में डालिए। क्वेश्चन नंबर 27, व्हेन यू राइट डार्क सेलेक्टेड टेक्स्ट यू कैन। अब क्या कर सकते हो सेलेक्टेड मैटर के साथ, डिलीटेड टेक्स्ट, लिंक टेक्स्ट, कॉपी टेक्स्ट, मूव टेक्स्ट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। पहला है एलिग्नमेंट और दूसरा लाइन स्पेसिंग, तीसरा मार्जिन और फोर्थ है बोल्ड फेस। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन द मर्ज प्रोसेस यू कैन।
फर्स्ट है प्रीव्यू इमेज, सेकंड है मर्ज डायरेक्टली और टू ए प्रिंटर, और थर्ड है मर्ज टू ए न्यू डॉक्यूमेंट, और फोर्थ है ABC। नेक्स्ट क्वेश्चन उस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, छठा टेस्ट है हमारा, इसका लास्ट क्वेश्चन है टू एक्टिवेट द प्रीवियस सेल इन ए प्री सिलेक्टेड रेंज प्रेस। आंसर आएगा द अल्ट की, द टैब की, द एंटर की, नन ऑफ द अबव। तो प्रिय साथी पूरा कंप्लीट हो चुका है, आशा करता हूँ आपने डाले होंगे क्वेश्चन, और वीडियो को लाइक जरूर करना है सभी साथी, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। और ये आ गया आपका आंसर सीट मिल गई यहाँ पे आपको आंसर मिला लेने, आंसर की है ये। अगर आपको किसी में डाउट है, हो सकता है मेरे से कोई गलत आंसर टाइप हो गया यहाँ पे, हो सकता है भाई बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है, टाइम नहीं था मेरे पास, फिर भी मैंने आपके लिए आज टाइम निकाला है। तो बिल्कुल इसे मैच कर लीजिए, आप स्क्रीनशॉट लेके मिला लीजिए या इसको कॉपी में नोट कर लीजिए, फिर वीडियो चला के वहां पे मैच करते रहना, याद करते रहना, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सदा यूं ही हमारे साथ अपना प्यार बनाए रखिए।